लड़की की शादी एक आर्मी वाले से होती है। आर्मी वाला जंग से वापस आता है तो बीवी बहुत खुश होती है। तभी कुछ आर्मी वाले व्हील चेयर लाते हैं। आर्मी वाले ने जंग में अपने पैर को गवा दिया होता है। तब बीवी बिल्कुल शांत हो जाती है। रूम में आकर बिना कुछ कहे रूम से बाहर चली जाती है। पति खुद को खत्म करने की कोशिश करता है तो बीवी जाकर रोक देती है। उसे दिलासा देते हुए समझाने लगती है। पति के साथ पत्नी को बहुत प्रॉब्लम झेलनी पड़ती है। रात के टाइम पति के साथ रोमांस करने की कोशिश भी नाकामयाब होती है। इधर बॉर्डर पर एक आर्मी वाला अपनी बीवी को लेटर लिखता है। वापस जब घर आता तो उसकी बीवी किसी और के साथ लगी होती है। तब बीवी को छोड़कर उसी आर्मी वाले के पास चला जाता है। अगली सुबह विकलांग आर्मी वाला एक मोटर बाइक को चलाकर काफी खुश होता है। बीवी पति के साथ घोड़े से सैर पर निकल जाती है। फिर उसी धोखा खाए लड़के को इशारे करने लगती है। उसके पास जाकर एक चाबी से बाइक को खराब करने के लिए देकर चली जाती है, लेकिन लड़का कुछ नहीं करता। उसे देखने वापस आती है, जो बिना कपड़ों के काम कर रहा होता है, जिसे आकर्षित आंखों से देखने लगती है। लड़का जब देखता है तो गुस्से से कपड़े को पहनकर उसे डांटने लगता है। लड़की उसे अपने माया जाल में फंसाने की कोशिश करती है। अचानक